हेलो गाइस, तो आज हम बात करेंगे आस्थाकाइंड एलएस जूनियर सिरप के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें एलएस जो होता है वो एक गीली खांसी के लिए होता है, यानी कि आपको जैसे किसी को बलगम टाइप की खांसी हो रही हो तो यहाँ पे एलएस का उपयोग कर सकते हैं। अगर हम इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो इसमें सिलिबोसाल्बिटामॉल, एम्ब्रोक्सिल एंड गाइडाफास्पिन हाइड्रोक्लोराइड होता है, जो आपको ये मार्केट में 85 रुपये में मिल जाएगा। और ये बहुत अच्छा होता है बच्चों के लिए। ये कम से कम 10 से 15 साल के बच्चों के लिए होता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और डॉक्टर को सलाह ज़रूर लें। थैंक यू।